और अभी अपने बाइक में क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है, उसको कैसे सॉल्व कर रहा है, वो भी आप लोगों को बताऊंगा। हेलमेट कोई है? हेलमेट को है। अबे यार ये देखो पल्सर RS में बकरी ভালো सेटिंग হয়েছে। पहला जो प्रॉब्लम है इसका साउंड, तो ये अभी लगेगा अपने बाइक पे। तो यामा का सभी जेन्युइन पार्ट्स है। तो ये है नया वाला और ये देखो पुराना वाला। अभी ये नया वाला शॉकर जो है ये लग चुका है और इसका हाइट देखो। तो इंजन का अभी रॉकर वगैरह सब कुछ खोल दिया गया है। तो भालो और वालों के बेलो, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से बोला था कि अपने ब्रोनिका पे बहुत सारा काम करवाना है। पीछे वाला मोनो शॉकर चेंज होगा और इंजन का भी थोड़ा सा काम करवाना है। उसका रॉकर चेंज होगा, कैमशाफ्ट चेंज होगा। तो ये सब स्पेयर पार्ट्स जो है ये तो मैं बहुत पहले ही ला चुका था, पर आकाश का टाइम नहीं हो रहा था, तो इस वजह से अभी तक ये काम पेंडिंग था। तो इसीलिए हम जा रहे हैं अभी आकाश के वहाँ। तो चलो वहीं पर चलते हैं और उसके बाद तो सब खोल खाल के सब सेटिंग होगा और क्या क्या होता है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और अभी अपने बाइक में क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है, उसको कैसे सॉल्व कर रहा है, वो भी आप लोगों को बताऊंगा। হ্যাঁ বেরিয়েছি, রাস্তায় রয়েছি। একটু তোর বৌদিকে একটু বাপের বাড়িতে ছেড়ে আমি আসছি। चलो देखो आकाश का कॉल भी आ गया और फिर से मुझे घर आना पड़ा। ये आजकल हो क्या रहा है अपने साथ, हर वक्त कुछ ना कुछ भूल जाता हूँ। अभी बाइक का स्पेयर पार्ट्स जिस बैग में था वो बैग में भूल के आ गया। तो मैं नहीं, मेरा बीवी भूल गया था। उसको मैंने बोला था कि भाई ये वाला बैग ले लो, पर वो भूल गई। तो अभी मेरे बीवी और बेटे को एक दुकान पे बैठा के आया हूँ। तो उनको बोला कि तुम रुको, हम घर वापस जाके बैग लेके आते हैं। अबे यार ये देखो पल्सर RS में बकरी ভালো সেটিং হয়েছে। तो चलो यहाँ पे तो अपना काम हो गया है। ठीक है नहीं तो शाड़ी इटा गेलो। तो कलेक्शन तो यहाँ का बहुत ही अच्छा है। तो बाद में कभी आऊँगा आप लोगों को ठीक से दिखाऊंगा, क्योंकि अभी तो बहुत ही लेट हो चुका हूँ मैं। बहुत गप्पे लड़ा। ये वाला भैया के साथ ये बहुत गप्पे लड़ा है, तो मेरे को भी बहुत अच्छा लगा, पर बाद में कभी आऊँगा। तो आज है जमाई षष्ठी, तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं अभी ससुराल। और इस साल जमाई षष्ठी में जाने के लिए इतना पापड़ बेलना पड़ा कि क्या बताओ। हेलमेट कोई है? हेलमेट को है। हेलमेट ছাড়া যাচ্ছ? হ্যাঁ আরে মধ্যমগ্রাম যাবো। তোরা কোথায় যাচ্ছিস ব্যাগ প্যাক নিয়ে? ও शूट करते। चलो अपने बीवी को और बेटे को मायके छोड़ के आया हूँ। तो अभी चलते हैं आकाश के वहाँ पे। बहुत लेट हो गया हूँ, बहुत लेट। चलो ये हम आ गए हैं आकाश के गैराज में। बोलिस ना। तो बाइक को हमने यहाँ पे लगा दिया है। अभी एक एक करके इसका प्रॉब्लम जो है उसको सॉल्व करेंगे हम लोग। भाई आकाश ही करेगा, मैं नहीं। और ये है, तो ये दोनों मिलके करेगा इसका प्रॉब्लम सॉल्व। पहला जो प्रॉब्लम है इसका साउंड, एक आवाज़ हो रहा है कट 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 टिक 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 करके। तो वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व करना है। और इसका पीछे वाला मोनो शॉकर जो है ये भी चेंज होने वाला है। हालांकि इसका हालत जो है वो अगर कोई दूसरा कोई होता तो अभी तक ये बहुत साल चला था, पर मेरे लिए दिक्कत ये है जब हम तीनों बैठते हैं ना तब ये बहुत दब जाता है, यानी कि खत्म इसका। तो इसीलिए इसको चेंज हमें करवाना ही होगा। सस्पेंशन बूस्ट बेयरिंग, सस्पेंशन मोनो शॉकर, सस्पेंशन बूस्ट बेयरिंग मोनो शॉकर। हाँ, और जो लॉकर रॉकर और क्रैंकशाफ्ट। तो
ये सब काम अभी होने वाला है। तो ये रहा नया मोनो शॉकर और ये रहा बाकी का सामान। तो ये अभी लगेगा अपने बाइक पे। तो यामा का सभी जेन्युइन पार्ट्स है। तो अभी वाइजर वगैरह तो सब खोल दिया है। तो ये देखो हालत अंदर का, और चेन भी यहाँ से खोल दिया गया है। तो अभी पीछे वाला स्विंगम भी पूरा निकालना पड़ेगा। तो अभी अपना वेरोनिका पूरा नंगा हो गया है, इसको नंगा कर दिया है सब लोग मिलके। अच्छा नहीं है ये लोग, पूरा नंगा कर दिया है इसको। तो अभी अपना नया मोनो शॉकर फिटिंग हो रहा है। तो इंजन का अभी रॉकर वगैरह सब कुछ खोल दिया गया है। ये रहा पुराना वाला। तो इसके अंदर देख के ऐसा लग रहा है कि कोई साइंस फिक्शन मूवी का कोई एलियन शिप है। देखो वैसा ही लग रहा है ये। अभी ये नया वाला शॉकर जो है ये लग चुका है और इसका हाइट देखो, और ये अपना पुराना वाला का हाइट देखो, ये थोड़ा सा छोटा हो गया है साइज, ये दब गया है। तो ये अभी नया वाला कैमशाफ्ट लग गया है। तो ये है नया वाला और ये देखो पुराना वाला दाग हो गया, ये घिस गया है। और ये है अपना पुराना वाला रॉकर और ये है नया वाला। देखो ये सब डिस्प्यूट चीज़ जो है ना, ये हम जैसे नॉर्मल आदमी इसको समझ नहीं पाएंगे। तो इसलिए खुद से कभी ट्राई मत कीजिए भाई, इसके लिए एक्सपर्ट की ज़रूरत। तो अभी अपना बाइक का लगभग काम ख़त्म हो गया है। ये अपना मोनो शॉकर यहाँ पे सेट हो गया, पीछे वाला पहिया सेट हो गया और इंजन का जो काम था वो भी हो gया है। तो अभी एयर फिल्टर सेक्शन जो है वो फिटिंग हो रहा है और उसके बाद टैंक लगेगा, बाकी सब लगेगा। अभी इसको स्टार्ट करके देखेंगे कि वो वाला साउंड जो था वो कम हुआ है क्या नहीं। अगर कम नहीं हुआ तो इसको आज पीटेंगे हम। सच में। ये अपना बाइक हो गया है स्टार्ट। थोड़ा सा धीमा हुआ है पर उतना नहीं हुआ। तो अभी इसको फिर से खोला जा रहा है। तो अभी थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट इसको करना पड़ेगा। अभी बाइक का साउंड बहुत कम हो गया है, बहुत कम। वो टिक टिक वाला जो साउंड था तो वो देखो अभी नहीं है। तो अभी अपना बाइक का मेन काम जो था वो तो हो गया है और यहाँ पे अपना सामने वाला ब्रेक शू जो है वो चेंज हो रहा है। ये देखो अपना पुराना वाला ब्रेक शू देखो पूरा खत्म हो गया है और अभी ये वाला नया ब्रेक शू जो है ये लगने वाला है। तो अभी अपना वेरोनिका पूरा रेडी हो चुका है, वाइजर वगैरह सब कुछ इसमें सेट हो गया है। तो अभी आकाश थोड़ा सा ट्रायल देख के देख क्या क्या प्रॉब्लम है। अभी सब हो गया, अभी से बोल रहे ठीक हो गया। तो चलो अपना बाइक का काम तो पूरा हो गया है ख़त्म। और बाइक ये आकाश ने तो पूरा एकदम अपना गाड़ी जो है उसको चकाचक बना दिया है। अगर आपके गाड़ी में भी कोई प्रॉब्लम है तो कांटेक्ट कर सकते हो आकाश से। तो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, उसमें कांटेक्ट करना भाई, ऐसे वैसे कॉल मत करना भाई, अगर ज़रूरत हो तो ही कॉल करना। तो चलो आकाश, टाटा बाय। तो अभी बाइक को चला के ना थोड़ा सा अलग फील हो रहा है। तो इंजन से उतना साउंड भी नहीं हो रहा है। तो अभी हैंडल में जो वाइब्रेशन वाला प्रॉब्लम था ना वो सॉल्व नहीं हुआ है, अभी भी थोड़ा सा वाइब्रेशन है। तो लग रहा है इसको ठीक करने के लिए ये पूरा सेट मुझे चेंज करना पड़ेगा। तो अभी पीछे का मोनो शॉकर चेंज करने के बाद ना ये पीछे का पोजीशन ना थोड़ा सा ऊंचा हो गया है, पर अभी अपना शॉकर जो है ना वो सही से काम कर रहा है। ये ऊबर खबर रास्ते पे ना उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रहा है। अभी बैक साइड थोड़ा सा ऊंचा होने के वजह से ना अभी सामने थोड़ा सा ज़्यादा झुकना पड़ रहा है मेरे को। शायद 1 इंच ही ऊंचा हुआ है, पर 1 इंच के वजह से अभी मेरे को लग रहा है कि सामने थोड़ा सा ज़्यादा झुकना पड़ रहा है। तो अभी अपना वाइजर जो यहाँ से टूट गया था उसको हमने देखो फेविक्विक से जोड़ दिया है। यहाँ से यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर डालने पर ही ना ये फिर से टूट जाएगा। तो अभी लग रहा है कि वाइजर मुझे फिर से लगवाना ही होगा, क्या करें और कोई चारा नहीं है अभी। तो चलो अपना बाइक का जो काम था वो तो सब हो गया है अभी। तो चलो इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर एंड गुड बाय।
है।